हेलो मनीषा जी, कोई आपको दिल से याद किया है? कृपया करके अपना फोन उठा लीजिए। आपका फोन बहुत ही देर से बज रहा है मनीषा जी, प्लीज अपना फोन उठाने का कोशिश कीजिए। मिस मनीषा, प्लीज पिक अप द कॉल। मनीषा जी, आप कहाँ पर हैं? आपका फोन बहुत ही देर से बज रहा है, कोई आपको दिल से याद किया है? प्लीज जल्द से जल्द अपना फोन उठा लीजिए, वरना आपका फोन कट जाएगा। मनीषा जी, प्लीज फोन उठाइए, फोन उठाइए।